जंगल के बीच मीरा नाम की एक प्यारी लड़की रहती थी। वह सफेद फ्रॉक पहनती। मीरा बहुत दयालु थी और जंगल के पक्षियों व जानवरों से प्यार करती थी। वह हर दिन पेड़ों के नीचे बैठकर फूलों से बातें करती और तितलियों के साथ खेलती। एक दिन मीरा जंगल में घूम रही थी जब उसे पास की झाड़ियों से हल्की म्याऊं की आवाज सुनाई दी। वह धीरे धीरे झाड़ियों के पास पहुंची और देखा कि एक छोटा सा बिल्ली का बच्चा कांप रहा था। वह अकेला और भूखा था। मीरा का दिल पिघल गया। बिल्लू को गोद में उठा लिया और प्यार से सहलाने लगी। मीरा बिल्लू को अपने घर ले आई। उसने जल्दी से एक कटोरे में गुनगुना दूध निकाला और बिल्लू को पिलाने लगी। भूख से बेचारा बिल्लू जल्दी दूध पीने लगा और फिर मीरा की गोद में सो गया। मीरा मुस्कुराई, बोली, अब से तुम मेरे दोस्त हो, तुम्हारा नाम बिल्लू होगा। कुछ ही दिनों में मीरा और बिल्लू की दोस्ती गहरी हो गई। वे हर समय साथ रहते। जब मीरा जंगल में फूल चुनने जाती तो बिल्लू उसके पीछे पीछे उछलता कूदता चलता। कभी वह तितलियों के पीछे भागता, कभी झाड़ियों में छुपकर मीरा को चौंकाता। मीरा हंसती और उसे गोद में उठा लेती। एक दिन अचानक तेज आंधी और बारिश शुरू हो गई। मीरा और बिल्लू जंगल में थे, लेकिन चारों तरफ अंधेरा छा गया था और मीरा डर गई। उसने बिल्लू को गोद में उठाया और एक बड़े पेड़ के नीचे छुप गई। बारिश से दोनों भीग गए, लेकिन मीरा ने बिल्लू को कसकर पकड़े रखा ताकि उसे ठंड न लगे। कुछ देर बाद बारिश हल्की हो गई और मीरा ने बिल्लू को गोद में लेकर जल्दी जल्दी अपनी झोपड़ी की ओर दौड़ लगाई। घर पहुंचते ही उसने बिल्लू को एक सूखे कपड़े में लपेटा और उसके पास बैठकर उसे गर्म रखने लगी। बिल्लू मीरा की गोद में सिर रखकर मीठी नींद में सो गया। अब मीरा और बिल्लू पहले से भी ज्यादा अच्छे दोस्त बन गए थे। हर सुबह मीरा अपने छोटे दोस्त के साथ खेलती, उसे खाना खिलाती और उसके साथ कहानियां बांटती। धीरे धीरे बिल्लू बड़ा होने लगा, लेकिन उसकी मीरा के प्रति मोहब्बत वही रही। एक दिन मीरा और बिल्लू जंगल के खुले मैदान में खेल रहे थे। चारों ओर खूबसूरत फूल खिले हुए थे और आसमान में रंग बिरंगी तितलियां उड़ रही थी। सूरज की रोशनी पूरे दृश्य को गर्माहट और खुशी से भर रही थी। मीरा बिल्लू के साथ अपने छोटे से घर के सामने बैठी थी, जहां बिल्लू उसकी गोद में चैन से सो रहा था। उनकी दोस्ती अमर हो चुकी थी।